الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وقال النبي صلى الله عليه وسلم اطلبوا العلم من المهد إلى الحد أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين پیار محبت کے ساتھ ایک مرتبہ پیارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اللهم صل على محمد في اول كلامنا اللهم صل على محمد في اوسط كلامنا اللهم صل على محمد في اخر كلامنا جو چھوٹے بچے ہیں ان کو پیچھے کیسے نہ کروں دنیا میں علوم دو طرح کے ہوتے ہیں ایک علوم دنیاوی اور ایک علوم اخروی ایک علم ہوتا ہے دنیا کا ایک علم ہوتا ہے آخرت کا دنیا کا علم جو کالجوں میں اسکولوں میں اور دیگر اداروں میں پڑھائے جاتے ہیں دنیا کا علم یہ ایک وقتی چیز ہے آخرت کا علم مدارس میں مساجد میں خانقاہوں میں مکاتب میں پڑھائے جاتے ہیں اور آخرت کا علم یہ ابدی چیز ہے کیا چیز ہے ابد ابد کے معنی آتے ہیں ہمیشہ رہنے والا انسان نے علوم دنیاوی کو حاصل کیا اور علوم اخروی سے کورا رہا تو اس کا علم اسے فائدہ دیں گا اسے نفع دیں گا اس کے خاندان کو نفع دیں گا لیکن اس کا فائدہ اس کا نفع اسے اور اس کے خاندان کو جب تک کہ یہ زندہ ہیں جب تک کہ اس کی آنکھ کھلی ہیں جب تک کہ اس کی سانس چل رہی ہیں اسی وقت تک اس کو چلے گا جیسے ہی آنکھ بند سانس ختم اس علم کا فائدہ نہ اسے ہوں گا نہ اس کے گھر والوں کو ہوں گا مرنے کے بعد ڈاکٹر صاحب کی انکم انجینئر صاحب کی پیمنٹ آنے والی تنخواہ یہ سب کے سب کیا ہوں گی سب ختم ہو جائیں گے اس کے ذریعے ڈاکٹر کے ذریعے جو لوگوں کو فائدہ ہوتا تھا ڈاکٹر کے مرنے کے بعد وہ فائدہ اب لوگوں کو ہوں گا نہیں نہ ڈاکٹر صاحب کو ہوں گا یہ علوم دنیاوی ہے اس کی حد موت تک ہے اس کی حد کیا ہے موت تک اور موت کب آنے والی ہے یہ کسی کو نہیں معلوم ہے کسی کو نہیں خبر کہ اس کو مرنا کب ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی جو ڈیٹ ہے ویلیڈیٹی ڈیٹ یہ کسی کو نہیں معلوم ہے کب تک چلنے والا ہے لیکن جو علوم اخروی ہیں جو علم ہے جو مدارس میں پڑھایا جاتا ہے مکاتب میں خانقاہوں میں مساجد میں پڑھایا جاتا ہے اللہ کے راستے میں سکھایا جاتا ہے یہ علم ہمیں بتاتا ہے
अल्लाह कौन है, हमें पैदा किसने किया है, हमें मरना है, मरने की तैयारी कैसे करना है, मरने के बाद हमको उठाया जाना है, कल कयामत के दिन अल्लाह के सामने पेश होना है, कल कयामत के दिन जन्नत भी होंगी, जहन्नम भी होगा, सिरात भी होगा, अल्लाह के सामने हिसाब व किताब भी देना है। अल्लाह हमसे पूछेगा कि मेरा बंदा तुझे जवानी दी थी कहाँ गलाई, तुझे माल दिया था कहाँ गलाया, तुझे मैंने जिंदगी दी थी कैसे सर्फ की, ये सब कुछ होना है। ये हमें कहाँ सिखाया जाएगा, उलूमे उखरवी में सिखाया जाएगा, ये हमें मदारिस में सिखाया जाएगा, ये मसाजिद में सिखाया जाएगा, ये खानकाहों में मकादिम में सिखाया जाएगा, और ये अल्लाह के रास्तों में हमें सिखाया जाएगा। ये इल्म दुनिया में भी काम देगा और आखिरत में तो देगा ही देगा, आखिरत में तो देगा ही देगा। आज हमारा अलमिया ये है, आज अफसोस का मकाम हमारे लिए ये है कि जो लोग उलूम उखरवी हासिल करते हैं, एक तो ये कि खुद हासिल करते नहीं, और एक तो ये कि हमारे घर वालों में से किसी को करने देते नहीं, लेकिन जो कर रहा है उसको हकारत की नज़र से देखते हैं। क्या करेगा मदरसा पढ़ के, क्या बनेगा आलिम करके, और आलिम बनेगा तो क्या होगा, किसी मस्जिद में इमामत करेगा, किसी मदरसे में मुदर्रिस बनेगा, और फिर लोगों के ठोकरे खाएगा, और 8-10 हज़ार और 15 हज़ार की तनख्वाह में तेरा कैसे गुजारा होगा, ये हकारत की नज़र से देखते हैं। 15 हज़ार की तनख्वाह हो या 20 हज़ार की तनख्वाह हो, जिंदगी जैसे तैसे सूखी रोटी खा के गुजर जाएंगी, लेकिन मरने के बाद पता चलेगा कि एक इंजीनियर का मकाम क्या होता है, और एक आलिम दीन का मकाम क्या होता है, अल्लाह को राजी करने वाले का मकाम क्या होता है, और दुनियावी उखरवी उलूम हासिल करने वाला और दुनिया को हासिल करने वाले का मकाम क्या होता है। ये कल कयामत के दिन जब अल्लाह के सामने खड़े होंगे तो पता चलेगा। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े इमाम हैं, उनका इंतकाल हो गया, उनको किसी ने ख्वाब में देखा कि हजरत क्या बना, तो हजरत ने कहा कि अल्लाह ने मुझसे कहा, ए मोहम्मद, मैंने तुझे इल्म इसलिए नहीं दिया था कि तुझे अजाब दूँ, बल्कि मैंने तुझे इल्म इसलिए दिया था कि मैं तुझे माफ़ कर दूँ। मैंने इल्म तुझे इसलिए नहीं दिया था कि तुझे क्या करूँ, अजाब में मुब्तला करूं, ए मोहम्मद, मैंने इल्म तुझे इसलिए दिया था कि तुझे माफ कर दूं। ये आज हमारा बहुत बड़ा अलमिया है, और उसकी वजह बताऊं क्या है, हमारी कौम की तंग नजरी है। हमारी कौम की क्या है, तंग नजरी। जो लोग कहते हैं ना, स्कूल के साथ मदरसे के साथ में स्कूल भी पढ़ाना चाहिए, बहुत अच्छी बात है, हम भी कहते हैं, हम भी इसको इस बात को आगे बढ़ाते हैं, कोशिश भी करते हैं बहुत सारे मदारिस वाले के साथ में स्कूल भी पढ़ाई जाए। मदरसे के बच्चों को, मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों को, उनके बारे में यही सोच दी जाती है कि उनको दुनियावी भी पढ़ाई जाए, लेकिन आज तक किसी के मुंह से यह जुमला निकला है कि स्कूल और कॉलेज में पढ़ने वालों बच्चों को भी दीन की तालीम दी जाए, उनके बारे में कौन फिक्र करेगा? क्या दीन के पढ़ने वालों को दुनिया का पढ़ना जरूरी है, तो दुनिया का इल्म पढ़ने वालों को दीन का इल्म पढ़ना जरूरी नहीं है? बात समझ रहे कि नहीं समझ रहे? सीधे साधे साफ अल्फाज में कह रहा हूं, जिस तरह से एक नारा लगाया गया, एक हाथ में कुरान एक हाथ में कंप्यूटर, बहुत अच्छी बात है, दोनों चीजें सीखना चाहिए। अल्लाह के रसूल ने कहा है, उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल लहद, इल्म हासिल करो माँ के गोद से लेके कदर के गड़े तक, उसकी कोई उम्र होती नहीं है, और जो तुमसे बन पड़ता है सीखे, और दूसरी ज़बानें भी सीखने को कहा है, दूसरे उलूम भी सीखने को कहा है अल्लाह के रसूल ने। हजरत ज़ैद इब्ने साबित रज़ी अल्लाहु अन्हु को अल्लाह के रसूल ने ओरियानी ज़बान सीखने का हुक्म दिया, 60 दिन में ज़बान को सीखा है उन्होंने। इससे साबित होता है कि सीखना चाहिए, लेकिन अव्वल दर्जा किसे देना चाहिए, ये हमारी कौम को समझना है, ये हमारी कौम को समझना है। ये वक्त का तकाजा है, दौर बदल गया, अब जो है इंटरनेट का ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है, तो यहाँ पे अपडेट रहना पड़ता है। तो कुरान में क्या रखा है, हदीसों में क्या रखा है, मदरसों में क्या रखा है, 10-10 साल गला दो और उसके बाद फिर क्या है, वही आसमान के ऊपर की और ज़मीन के नीचे की बातें करो, इसमें क्या रखा है? बात क्या थी कि न कैसर किसरा से दबे, बात क्या थी बोलो मेरे साथ में, बात क्या थी कि न कैसर किसरा से दबे, चंद वो लोग ऊँटों को चराने वाले सहाबा-ए-किराम
न कैसर से दबे, न किसरा से दबे, न रूम से दबे, न फारस से दबे, लेकिन उनकी जो हैसियत थी वो क्या करते थे, ऊंटों को चराने वाले थे। सारी दुनिया को अल्लाह ने उनके कदमों में डाला, नहीं डाला, क्या थे, साइंसदान थे, कॉलेज पढ़ते थे, डॉक्टर थे, इंजीनियर थे, क्या थे, क्या थे बताओ, बड़े बड़े बादशाह उनके सामने सर झुकाया करते थे, क्या थे, कुरान को जानने वाले थे, कुरान के मानने वाले थे, कुरान की इत्तिबा करने वाले थे, अल्लाह के रसूल की जिंदगी को अपनाने वाले थे। बात क्या थी कि न कैसर और किसरा से दबे, चंद वो लोग ऊंटों को चराने वाले, जिन्हें होता था काफूर पे नमक का धोखा, जिन्हें होता था काफूर पे नमक का धोखा, क्या बात हुई कि दुनिया की तकदीर बदलने वाले, अल्लाह ने उनके अंदर ऐसी सलाहियत पैदा कर दी कि दुनिया की तकदीर बदल दी। उन लोगों को काफूर समझ में नहीं आता था, इतने सादे, इतने भूले थे कि ना काफूर में फर्क कर पाते थे ना नमक में, दोनों को एक समझते थे, लेकिन दिल में ईमान इतना मजबूत था कि दुनिया की तकदीर बदल डाली। दुनिया के क्या बदल डाली, तकदीर बदल डाली। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला एक लश्कर को लेकर आए मक्कतुल मुकर्रमा के लिए, हज को जा रहे थे, एक वादी आई, बैठ कर फूट फूट कर रोने लगे। सहाबा ने कहा, अमीरुल मोमिनीन आप रो रहे, रोजा कुछ भी नहीं, क्या हो गया, आप रो क्यों रहे। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया कि ये वो जगह है जहाँ पे उमर बकरियाँ और ऊँट चराने के लिए आया करता था, और मेरा हाल ये होता कि जब भी ऊँट चरा के घर जाता एक ऊँट गुम हो जाता। लोग कहते हैं, मेरे घर वाले कहते हैं, उमर तू क्या करेगा, तुझे तो ऊँट चराने भी नहीं आते, ए उमर तू क्या करेगा, तुझे तो ऊँट चराने भी नहीं आते। अल्लाह ने ईमान की बरकत से, इस्लाम की बरकत से अल्लाह ने 22 लाख मुरब्बा मील का मुझे बादशाह बना दिया। लोग कहते थे कि मुझे ऊँट चलाने नहीं आते, मैं हुकूमत चला रहा हूँ, मैं क्या चला रहा हूँ, हुकूमत चला रहा हूँ। क्या थे, ईंट को सर के नीचे रखकर तकिया बना के सोने वाले, एक दरख्त के नीचे लेटे हैं और ईंट सराने पर हैं और आराम से, कोई पहरेदार नहीं, कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं, कोई हिफाजत करने वाला नहीं, इत्मीनान से सुकून की सांस लेकर सो रहे। ये कब होता है, जब हम उलूम उखरवी को मकसद समझते हैं, उसको अहमियत देते हैं, उसको ज़रूरी समझते हैं। दुनियावी इल्म ज़रूरी है, उसका जो मकाम है ज़रूरत के हद तक है, वो मकसद नहीं है। मकसद क्या है, अल्लाह को राज़ी करना है। मकसद क्या है, उलूम उखरवी को हासिल करना है। वही मकसद तुम्हें कल क़यामत के दिन क्या करेगा, कामयाबी दिलाएगा, ये मकसद नहीं। ये तो जरूरी है, हम भी कहते हैं कौम को आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन इस सोच के साथ नहीं कि ये हकीर है, ये घटिया है, इसमें क्या रखा है, ये छोटा है और इसके अंदर ये, इसमें तरक्की नहीं होगी। भाई मरना तो सभी को है, मरना तो एक डॉक्टर पीएचडी किया हुआ डॉक्टर, डॉक्टरी में बाप के इंतकाल पे एक आलिम साहब से आके कहता है कि मौलाना साहब मेरे अब्बा का जनाजा पढ़ाओ। जनाजे के बाद फूट फूट कर रोने लगा। लोगों ने कहा, समझा रहे हैं उसे, कोई बात नहीं, एक न एक दिन हर किसी को ये सदमा बर्दाश्त करना पड़ता है। वो कहने लगा, नहीं मैं इसलिए नहीं रो रहा हूँ कि मेरे अब्बा चले गए, जाना तो सभी को है, मुझे भी जाना है, लेकिन मैं रो इसलिए रहा हूँ कि मेरे अब्बा ने मुझे दुनियावी उलूम इतना पढ़ाया कि मैं डॉक्टरी में मैंने पीएचडी किया, इतनी महारत मुझे दिलाई, लेकिन मेरे अब्बा ने मुझे दीन का इतना इल्म भी नहीं पढ़ाया कि मैं मेरे बाप का जनाजा पढ़ा सकूं। जब मैं मर जाऊंगा तो मेरा क्या बनेगा, मैं मर जाऊंगा तो मेरा क्या बनेगा, मैं इस बात पर रो रहा हूँ। अपने बच्चों को पढ़ाओ यार, बहुत पढ़ाओ, जितना तुमसे पढ़ता है बनाओ पढ़ाओ, तुम्हें आगे बढ़ाना है बहुत आगे तक ले जाओ, लेकिन इतना भी आगे न ले जाओ कि जब पीछे मुड़कर देखे तो देखे कि हमने अल्लाह को पीछे छोड़ दिया, अल्लाह के रसूल को पीछे छोड़ दिया, आखिरत को पीछे छोड़ दिया। फिर पीछे आने के लिए वक्त कम बढ़ जाए, इतना आगे निकल गए गलत रास्ते पे कि जब रिटर्न आने की बारी आई तो गाड़ी में का पेट्रोल ही खत्म हो गया। वो कहते हैं ना, गलत 2-3 टर्निंग पॉइंट आ गए, गलत रास्ता
चुन लिया। अब चुन लिया तो पूछा भी नहीं किसी से कि भाई मैं जिस रास्ते पे चल रहा हूँ वो सही है या गलत है। बस चलता गया, अरे मुझे मालूम है ना, मैं हमेशा मैं क्या बेवकूफ हूँ क्या, इतनी अकल नहीं, मैं गलत रास्ते पे जाऊँगा। बस चल रहा है 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 40 किलोमीटर, 50 किलोमीटर पे जाके देखा कि डी एंड आ गया, कुछ है ही नहीं वहाँ। अब पीछे मुड़ना है, गाड़ी में देखे पेट्रोल इतना है नहीं कि 50 किलोमीटर पीछे चला गया, रास्ते में कोई पेट्रोल पंप था ही नहीं, जेब में पैसे भी नहीं, अब क्या करें। इतना आगे बढ़ गए दुनिया के कमाने में, पीछे मुड़कर देखा तो जिंदगी बाकी नहीं, जिंदगी में वक्त ही बाकी नहीं रहा, और जिंदगी ने वफा ना किया, दुनिया से चले गए, क्या करेंगे। अल्लाह ने अगर आपको 4-5 औलादे दी हैं, 2-3 औलादे दी हैं, उसमें से एक को आलिम दीन बनाओ, एक को क्या है आलिम दीन बनाओ। आज उम्मत से ये जो नजरिया खत्म हो रहा है ना, बच्चों को आलिम नहीं बना रहे, मदारिस से बेजारी, दीन से बेजारी, उलूमे उखरवी से बेजारी, ये जो हो रहा है ना उसकी वजह क्या है मालूम, ये हमारे कौम का रवैया, उलमा के साथ में हमारे कौम का रवैया। मुझे माफ करना, मैं माफी के साथ अल्फाज इस्तेमाल करूंगा लेकिन करूंगा जरूर, उम्मत मुस्लिमा का उलमाए दीन के साथ जो रवैया है, ये रवैया देखकर आज के माँ बाप अपने बच्चों को आलिम नहीं बना रहे, क्या करेंगे आलिम बन के। आलिम बन के बाहर निकलेंगे लोग तुम्हें जलील करेंगे, एक एक गलतियों को तुम्हारी पकड़ेंगे, वो खुद 1000 गलतियां करेंगे, वो शराब पीकर आएंगे और तुम्हारी चाबी उंगलियां उठाएंगे, ओ मौलाना साहब चाय पी रहे और हजरत क्या कर आए, शराब पीकर आए, कोई मसला नहीं। ये कौम का रवैया है उलमा के साथ, सुबह से लेकर शाम तक ऐसा रवैया है कि अपने बेटे पर नजर नहीं रखेगा, अपनी औलाद पे नजर नहीं रखेगा, अपने खानदान पे नजर नहीं रखेगा, लेकिन रखेगा तो किस पे रखेगा, मस्जिद के इमाम पे रखेगा, मस्जिद के मुअज्जिन पे रखेगा, उलमा पे रखेगा, आने वाले मदरसे के मुदर्रिसीन पे रखेगा। तो देखो कैसा घूम रहे हैं, देखो कैसे अय्याशी कर रहे हैं, देखो कैसे वक्त की पाबंदी नहीं कर रहे हैं, ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करेंगे कि मौली साहब फजर की नमाज को नहीं आए, उसका बेटा 3 महीने से मस्जिद में नहीं आया है, उसकी कोई परवाह नहीं है, लेकिन मौली साहब ने फजर की नमाज को मस्जिद में नहीं आए तो पूरे गाँव में ढिंडोरा पिटेगा। कल कयामत के दिन अल्लाह तुझसे ये नहीं पूछेंगे कि मौलाना साहब मस्जिद में इमामत को फजर की नमाज को आए थे या नहीं आए थे, कल कयामत के दिन अल्लाह तुझसे पूछेगा कि तेरा बेटा मस्जिद में आया था या नहीं आया था। ये हाल है हमारे मुआशरे का। फिर लोग भी क्या करते हैं, दीनी खिदमत को छोड़कर कारोबार में लग जाते हैं। अच्छे अच्छे सलाहियत वाले उलमा को मैंने देखा है कि बुखारी शरीफ पढ़ा सकते हैं और तिर्मिजी शरीफ पढ़ा सकते हैं, मुस्लिम शरीफ पढ़ा सकते हैं, जब इमामत के मुसल्ले पर आ जाए तो उम्मत के बेड़े को पार लगा सकते हैं, उम्मत को जो है सुधार सकते हैं, ऐसे ऐसे उलमा हैं, लेकिन ऐसे रवैयों की वजह से तिजारत करने पर मजबूर हो गए, गाड़ियां लगा रहे दुकानों में, करना जायज है, करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन अल्लाह ने तुमको जब आलिम दीन बनाया है तो उम्मत आपको दीन की खिदमत करते हुए देखना चाहती है। एक डॉक्टर है, कौन है, डॉक्टर है, स्विगी पे ऑर्डर मार रहा है, नाजायज है, जायज ही ना, लेकिन कैसा लगेगा। आप डॉक्टर को किस दुनिया में देखना चाहते हैं बताओ ना, सफेद कोट पहना हुआ और लोगों का इलाज करता हुआ, वकील बन गया, लॉयर बन गया, क्या कर रहा है, जोमेटो पे ऑर्डर मार रहा है, जायज है, मना किसने किया, हलाल है बिल्कुल, लेकिन लोग क्या कहेंगे, अरे जब तुझे जोमेटो पे ऑर्डर मारना था तो ये 15 साल कई के लिए खड़ा है, इतना लाखों रुपए जो खर्च करके जो तूने उड़ा दिया, इसने जाया क्यों लगाया, करना था उसके बगैर भी तो कर सकता था ना, तो अच्छा लगता है नहीं लगता है, जिसको जो सलाहियत अल्लाह ने दी है उसको उसी काम में लगना ही अच्छा लगता है। हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब फरमाते हैं तो उलमा को दीन, ये उम्मत उलमा को दीन की खिदमत करते हुए देखना चाहती है, लेकिन आप करने दे तब ना, अपने ज़हनियत को ऊंचा करें। इस मस्जिद में बहुत से मस्जिदों के मुक्तदी आते हैं, अपने नजरियात को ऊंचा करें, अपने दिल को बड़ा करें। अरे जो मस्जिद में इमामत करता है, जो मस्जिद में मौजिनी करता है, अजान देने वाला, जो मदरसे में मुदर्रिसीन मदरसे में पढ़ाते हैं, वो भी तो एक इंसान है ना। नबी के अलावा इस दुनिया में जितने भी इंसान हैं, सबसे गलती हो सकती है, सहाबा से गलती हो गई, फर्क इतना है कि नबी मासूम होते हैं, ये बात याद रखिए, नबी क्या होते हैं, उनसे कभी गलती नहीं हो सकती, सहाबा महफूज होते हैं, क्या होते हैं, महफूज, उसके माना
अल्लाह उनको अपनी गलती पर बाकी नहीं रखता, उनसे भी गलती होती लेकिन अल्लाह उनको गलती पर बाकी नहीं रखता। सहाबा के अलावा न वो मासूम है न महफूज है, वो खताकार है। क्या है? खताकार है। उनके भी सीने में दिल है, उनके भी सीने में अल्लाह ने ख्वाहिशात को रखा है, वो भी एक इंसान है, उन्हें भी भूख लगती है, उन्हें भी प्यास लगती है, उन्हें भी नींद लगती है। एक जिम्मेदार से कहा गया कि चचा आप फजर में क्यों नहीं आए? कहा कि मुझे गुसल का तकाजा था। क्या गुसल का तकाजा इमाम को नहीं हो सकता? गुसल का तकाजा मौसिन को नहीं हो सकता? क्या वो इंसान नहीं है? उसे नहाना नहीं है? कहा कि मेरी आंख नहीं खुली। अरे आप तो इमाम की भी नहीं खुल सकती है, आप तो मौसिन की भी नहीं खुल सकती है, आप तो मुदर्रिसिन की भी नहीं खुल सकती है, क्योंकि वो भी एक इंसान है। ये नजरिए को बदलो तभी तो जाके अपने माँ बाप जो है अपने बच्चों को आलिम दीन बनाएंगे। अगर यही हाल चलता रहा ना, यही हाल मुआशरे में चलता रहा, यही हाल मुआशरे में अगर चलता रहा और कौम का रवैया उलमा के साथ यही चलता रहा, एक वक्त आएगा, एक वक्त आएगा उम्मत को जनाजे की नमाज पढ़ाने वाला कोई आलिम दीन नजर नहीं आएगा। आलिम भी अपने बच्चों को आलिम बनाना नहीं चाहता, क्यों? जानता है कि मुआशरे में चलेगा तो उसको कैसे कैसे जिल्लत का सामना करना पड़ेगा, लोग हकारत की नजर से देखेंगे। किसकी नजर से? हकारत की नजर से देखेंगे। पहले जमानों के अंदर ये ओहदा बादशाह से बढ़कर ओहदा था, बादशाह भी इमामों के सामने सर झुकाया करते थे, लेकिन आज चार पैसे क्या मिल गए इमामों को नीचा दिखाने के। जिसने इमाम को, जिसकी घर में चलती नहीं है वो मस्जिद में आके चलाता है, जिसकी सभी औलाद जिसकी सुनती नहीं है वो घर में आके इमाम और मस्जिद पे अपना रोब झाड़ता है। देखा कैसे बातें सुनाया मैंने इमाम को, देखा मैं यहाँ की बात नहीं कर रहा, अल्लाह का एहसान है, आज तक किसने बात सुनाया ही नहीं है, अल्लाह का एहसान है। मैं आम माहौल बता रहा हूँ, पूरे इंडिया का, मुल्के पाकिस्तान भी इसमें ले लो, ये एशिया ही इसमें मुब्तला है, बाहर की कंट्रियों में ये हाल है नहीं, बाहर की कंट्रियों के अंदर उनका मकाम और उनका ओहदा ही अलग है। यहाँ का हाल बता रहा हूँ, कब सुधरेंगे, कब नजरिया बदलोंगे, रहते हैं। एक इमाम साहब का कल की कारगुजारी सुना रहा हूं, एक इमाम साहब का कहने लगे, एक मुक्तदी ने मुझको बताया कि बोले इमाम साहब एक महीने में जितनी नमाजें होती ना पूरी नमाजें मैंने आपकी गिना हूं, 7 नमाजें आपकी छूटी है। इतनी नजर, इतनी निगरानी, अरे अगर इतनी निगरानी अपने औलाद पे करता ना तेरी जन्नत पक्की हो जाती, तेरी आखिरत क्या हो जाती, बन जाती। हो गया या अय्युहल लदीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। कुरान में उठाकर देखो सूरह तहरीम में 28वें पारे में अल्लाह कहता है, ए ईमान वालों सबसे पहले अपने आप को जहन्नम की आग से बचाओ, वह अहलीकुम नारा फिर उसके बाद अपने घर वालों को बचाओ। घर में आग लगी है और पड़ोस में बुझाने जा रहे हैं, आग कहां लगी है? घर में लगी है। एक याद रखें, हजरत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास कुछ लोग अपने बस्ती के उलमा की शिकायत लेकर गए, इतने गुस्सा हो गए, इतने गुस्सा हो गए। हजरत ने फरमाया डरो इस बात से कि ऐसा ना हो कि अल्लाह तुम्हारी नस्लों से इल्म को छीन न ले। जो इमामों के, मुअज्जिनों के और उलमा के ताक में लगा रहता है ना, अल्लाह सात नस्लों से आलिम दीन को उससे उठा लेते। गलती करे दादा और पोता इल्म से महरूम हो जाए, गलती करे बाप और बेटा इल्म से महरूम हो जाए, ये होता है। और इमाम गजाली रहमतुल्लाह अली के पास किसी ने एक आलिम की शिकायत की, हजरत ने फरमाया कि वो आलिम की शिकायत रखो अपने पास, तुम डरो इस बात से कहीं तुम्हारा खात्मा ईमान पे ना हो जाए, खात्मा तुम्हारा ईमान पे ना होगा अगर तुम उलमाए दीन के टोक में लगोगे। बदलो अपने नजरियात को, अपने नजरियात को, वो जिम्मेदारी अल्लाह ने आपके हवाले नहीं की है, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है। अल्लाह पूछेंगे, अल्लाह के रसूल ने हदीसें बयान फरमाई, उलमाए हक अलग हैं, उलमाए सू अलग हैं, आपको मार्केट में दोनों मिलेंगे लेकिन दोनों की निगरानी की जिम्मेदारी अल्लाह ने खुद उठाई है, तुम्हारे जिम्मे नहीं लगाई है। कल कयामत के दिन, एक रिवायत तो ऐसी भी है कि कल कयामत के दिन आलिम दीन का मकाम सबसे ऊंचा होगा, लेकिन एक रिवायत ऐसी भी नजर आएंगी कि कल कयामत के दिन जहन्नम को दहकाया जाएगा, सबसे पहले जिससे दहकाया जाएगा वो कौन होंगे? उलमा होंगे। कौन होंगे? 3 किस्म के लोग कल कयामत के दिन सबसे पहले जहन्नम में डाले जाएंगे, जहन्नम को दहकाया जाएगा, उसको भड़काया जाएगा। वो कितने किस्म के लोग होंगे?
तीन किस्म के। एक मालदार, सखावत करने वाला, बहुत सखी, बांटता है पैसा, पैसा बांटते रहा। कल कयामत के दिन उससे पूछा जाएगा कि तू लोगों को तो सखावत दिखाता था, क्यों? कहा कि अल्लाह तुझको राजी करने के लिए। अल्लाह कहेंगे झूठ कहता है, तूने सखावत इसलिए दिखाई कि लोग तुझे सखी कहें, मैं लोग तुझे मालदार कहें कि देखो मैं कितना मालदार हूं, मैं कितना सखी आदमी हूं। दुनिया में तुझे मालदार कहां गया, दुनिया में तुझे सखी कहां गया? फरिश्तों से कहेंगे इसे ओदे मुंह घसीट कर उसे जहन्नम में फेंक दिया जाए। फिर दूसरे नंबर पर मुजाहिद को लाया जाएगा कि अल्लाह उससे पूछेंगे तूने अल्लाह के रास्ते में जिहाद क्यों किया? वो कहेगा ए अल्लाह मैंने अल्लाह के रास्ते में जिहाद इसलिए किया कि तेरा दीन बुलंद हो जाए, तू राजी हो जाए। अल्लाह कहेंगे उठजू तू झूठ कहता है, तूने दुनिया में अल्लाह के रास्ते में जिहाद इसलिए किया और तू शहीद इसलिए हुआ कि लोग तुझे बहादुर कहे, लोग तुझे दिलेर कहे। सो कहां जा चुका, दुनिया में तुझे बहादुर कहा गया, दुनिया में तुझे दिलेर कहा गया, अब क्या? फरिश्तों से कहेंगे ओदे वो घसीट कर इसे जहन्नम में फेंक दिया जाए। फिर आलिम को लाया जाएगा, उससे कहेंगे इल्म क्यों हासिल किया और लोगों की खिदमत क्यों की? वो कहेगा ए अल्लाह इल्म इसलिए हासिल किया कि तुझे राजी करूं, इल्म इसलिए हासिल किया कि ताकि तेरे बंदों की खिदमत कर सकूं। अल्लाह कहेंगे झूठ कहता है, झूठ कहता है तू, तूने इल्म इसलिए हासिल किया कि लोग तुझे अल्लामा कहें, लोग तुझे आलिम कहें, लोग तुझे मुफ्ती कहें। सो दुनिया में तुझे मुफ्ती साहब कहा गया, दुनिया में तुझे आलिम साहब कहा गया, लोग तुझे दुनिया में अल्लामा कहते रहे, तेरी दुनिया खत्म हो गई। अब क्या? फरिश्तों से कहेंगे ओदे मुंह घसीट कर इसे जहन्नम में फेंक दिया जाए। अल्लाह हिसाब लेंगे, यार तुम कौन है हिसाब लेने वाले, तुम्हें किसने हक दिया हिसाब लेने का? जीने दो, खुद भी जीते हैं उन्हें भी जीने दो। मुफ्ती इस्माइल साहब मालेगांव के है, हयात अल्लाह उनकी उम्र में बरकत दे। एक मुक्तदी ने इतराज किया, इमामत पे तनख्वाह लेते हो तुम, नमाज पढ़ाते हो, तो क्या नमाज पढ़ना तुम पर फर्ज नहीं है क्या? नमाज पढ़ते हो ना तो वैसे पढ़ाते हो, तो पांच वक्त की नमाज तुम पर फर्ज है, तो जब तुम पर फर्ज है ही, इमामत करो या ना करो तुमको पढ़ना ही है, तो पढ़ना क्या और पढ़ाना क्या, तो इसका तनख्वाह क्या? हजरत ने कहा अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, एक महीने की नमाज मुअज्जिन के बाजू में पढ़ के दिखा, दो महीने की तनख्वाह तुझे मेरी तरफ से हदिया। कितने महीने की? दो महीने की। इसमें कौन सी बड़ी बात है, कर लेंगे, लेकिन अपनी बात याद रखना, दो महीने की तनख्वाह मुझे दे देना। कहा कि ठीक है। हजरत जोहर में मुअज्जिन के बाजू में थे, बहुत जल्दी जल्दी आए सारे काम निपटा के। असर की नमाज में मुअज्जिन के बाजू में एक शख्स था, उसके थोड़ा एक साथी और इधर खिसक गए। शर्त क्या थी? एक महीना मुअज्जिन के बाजू में, अब बाजू में रहा। मगरिब में आए तीन चार साथी और खिसक गया, इधर आ गया, सबके इधर दूर। फिर ईशा में सबके एकदम कोने में। फजर में आके कहने लगा हजरत नहीं नमता, नमाज तो फर्ज है ना, तुम किधर भी पढ़ सकते हैं, मस्जिद आयशा में, मस्जिद फातिमा में, मस्जिद अरफात में, कहां भी पढ़ सकते हैं, लेकिन एक ही वक्त एक ही जगह में वक्त की पाबंदी के साथ आना बड़ा मुश्किल काम होता है। जरूरियात, खानदान, फैमिली सबके साथ लगे हुए हैं, बीमारी सेहत अच्छाई बुराई सबके साथ लगे हैं। तुम्हारी गाड़ी का पेट्रोल खत्म होता है ना, तो इमाम और मौसिनों की भी गाड़ी का पेट्रोल खत्म होता है, वहां से क्या फरिश्तों की तरफ से लाइन लाइन नहीं लगी हुई है डायरेक्ट जन्नत से पेट्रोल गाड़ी के डिग्गी में? ऐसा नहीं है, हमको भी जाना पड़ता है, लाइन लगा के भरना पड़ता है, वहां वक्त लगता है, सबके साथ हालात ये होते हैं। एडजस्ट तुम करो अल्लाह के लिए, ये तुम्हारे कौम के रहबर हैं। मैं फिर कह रहा हूं हालात यहाँ के बयान नहीं कर रहा हूं, ये आम हालात बयान कर रहा हूं, ये अपने नजरियात को बदलो, अपनी सोच को बदलो। इसी वजह से, ऐसी हालात की वजह से, कौम के ऐसी नजरियात की वजह से क्या हो रहा है, माँ बाप अपने बच्चों को मदरसे में नहीं डालते, मदरसे में नहीं डालते, क्या करेंगे बोले मदरसे में डालते, बाहर निकल के वही कौम के जूते खाएंगे, कब तक यही रवैया चलता रहेगा, कयामत तक। कई सालों से यही हाल चालू है, कई कारगुजारियां आप भी जानते होंगे, आप भी जानते होंगे ना। हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु का नाम सुना है? हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु कौन है आप याद रखें, दो मिनट में बात खत्म कर देता हूं। हजरत साद बिन अबी वक्कास, उनका मर्तबा सुने, ये कौन है? ये हजरत साद बिन अबी वक्कास ये वो सहाबी हैं जिन्होंने इस्लाम में सबसे पहले तीर चलाया। इस्लाम में सबसे पहले तीर चलाने वाले सहाबी का नाम
हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह, जितने भी गजवात अल्लाह के रसूल ने लड़े हैं तमाम गजवात में हजरत साद साथ में थे। मामू ससुरे थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत साद बिन अबी वक्कास अशरे मुबशरा में से थे। किस में से? अशरे मुबशरा, 10 ऐसे सहाबा जिनको अल्लाह के रसूल ने एक मजलिस में जन्नत की बशारत सुनाई। ये जन्नती, अबू बकर जन्नती, उमर जन्नती, उस्मान जन्नती, अली जन्नती, अब्दुर्रहमान जन्नती, तलहा जन्नती, हजरत साद बिन अबी वक्कास भी जन्नती। 10 सहाबा उसमें हजरत साद बिन अबी वक्कास। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया, हजरत अबू बकर सिद्दीक भी दुनिया से चले गए, हजरत उमर फारूक का दौर आया। हजरत उमर फारूक के दौर में हजरत साद बिन अबी वक्कास कूफा के एक मस्जिद में इमाम बने। क्या बने? हजरत साद ने नमाज किससे सीखी? किससे सीखी? डायरेक्ट अल्लाह के रसूल से, जिस पर नमाज उतरी उसी से डायरेक्ट सीखी। चल रही अच्छी खासी इमामत। एक शख्स चिट्ठी लिखा मदीने में हजरत अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक को, हजरत साद की शिकायतें, हजरत को नमाज पढ़ाने नहीं आती है, हजरत जो है अदल और इंसाफ से काम नहीं लेते। सही वाकया बयान कर रहा हूँ, कोई मनगढ़ंत किस्सा नहीं है। तारीख की किताबें उठाकर देखो, सही सनद के साथ आपको मिलेगा। सारी शिकायतें लिखी, गया लेटर अमीरुल मोमिनीन की खिदमत। हजरत ने 2 सहाबी मुकर्रर किए और कहा कि जाओ और इसकी तहकीक करो, इसकी क्या करो, तहकीक कराओ। दोनों सहाबी कूफा में आए, तमाम मस्जिदों का जायजा लिया और जाकर हजरत साद के बारे में पूछते रहे कि हजरत साद के बारे में आपकी क्या राय है। सबके जबान से तारीफ ही तारीफ, किसी ने बुराई की नहीं। ये तहकीक करते करते मस्जिद अबस में पहुंचे, एक मस्जिद का नाम है मस्जिद अबस, वहां गए तो एक शख्स खड़ा हो गया, कहने लगा मुझे इतराज है हजरत साद, वो उनको नमाज पढ़ाने नहीं आती, वो ठीक से नमाज नहीं पढ़ाते और जिहाद के बारे में कोताही करते हैं और लोगों में अदल इंसाफ से काम नहीं लेते। हजरत साद उधर ही बैठे हुए, आँख में पानी आया और हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ की, ए अल्लाह अगर ये अपने बात में झूठा है, ए अल्लाह इसकी उम्र को लंबा कर और इसकी अकल को माफ कर दीजिए। ये दुआ बद्दुआ की और हाथ को नीचे किया। इससे अभी वाक्य का पस मंजर देखो, पूरे कूफा में प्रोपेगंडा करने वाले कितने लोग थे? एक दो ही थे, लेकिन उसका प्रोपेगंडा इतना शदीद था कि ये बावर कराया गया कि शिकायत मदीने तक गई और ये बावर कराया गया कि सारा के सारा कूफा हजरत से नाराज है। यही हाल होता है, अगर 500 मुक्तदी हैं तो 5 ही ऐसे होते हैं, लेकिन ये बावर कराया जाता है कि सब के सब क्या हैं इसके खिलाफ। वो अपने प्रोपेगंडे में कामयाब भी हो गया, हजरत ने उसको इमामत से निकाल दिया, माजूर। हजरत ने अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु को माजूर कर दिया, इमामत से माजूर कर दिया। वो अपने प्रोपेगंडे में कामयाब हुआ। कामयाब वक्ती तौर पर हो जाओगे, अल्लाह की पकड़ से कैसे बचोगे? लोगों ने देखा, कूफा वालों ने देखा कि वो शख्स, किताबों में उसका नाम भी लिखा है, वो शख्स बूढ़ा हो गया, उसकी आंखें इतना बूढ़ा हो गया कि उसकी आंखों के पलके ऐसी झुक जाती थी, इतनी लंबे लंबे हो गए। कूफा के चौराहे पर भीख मांगा करता था, जो भी लड़कियां औरतें आती थी उसको छेड़ता था तो लोग कहते थे कि अबे बूढ़े तुझे शर्म नहीं आती, बूढ़ा हो गया फिर भी औरतों को छेड़ता है? तो वो कहने लगा, वो कहता था मैं क्या करूं, मुझ बूढ़े को साद बिन अबी वक्कास की बद्दुआ लग गई, क्या करोगे? दिल की तसल्ली के लिए सामने वालों को नीचा दिखाना आसान है, वक्त गुजर जाएगा। ये दुनिया अल्लाह की मर्जी पर चलती है, दुनिया पूरे कायनात को अल्लाह चलाता है। जब अल्लाह एक सुअर हकीर जो खाना गंदगी खाने वाला है अल्लाह उसको रोजी देता है, तो अल्लाह का नाम लेने वाले को अल्लाह रोजी नहीं देगा? वक्त गुजर जाएगा, लेकिन अल्लाह की पकड़ से कैसे बचोगे? इसीलिए अपनी नजरियात को बदल, अपनी सोच को क्या करो, ऊंचा करो। आज की हमारी महफिलें इसी से भरी हुई है। मैंने कहा ना रमजान के अंदर कुरान की तफसीर में कहा था कि मुफस्सिरीन ने लिखा है
عوام کو علماء کی غیبت کرنے میں جو لذت ملتی ہے نا وہ لذت عام آدمی کی غیبت میں لذت نہیں ملتی ہے. چائے پینے گئے اور تم اپنی باتیں کرو, کاروبار کی باتیں کرو. الغیبت اشد من الزنا, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ غیبت کرنا زنا سے بھی زیادہ سخت گناہ ہے. یہاں بیٹھے کیا کر رہے, ارے وہ تو ایسا ہو, ارے وہ تو ویسا, کیا ملے گا آخرت تباہ کر کے. کیوں اپنے ہاتھوں سے اپنے پیروں پر کلاڑی مار کے لے رہے ہو, اپنی نسلوں میں دین کو محروم کیوں کر رہے ہو. ڈر لگتا نہیں ہے, ڈرنا چاہیے اس سے. موت سبھی کو آنی ہے, حالات کو بدلو, اپنی سوچ کو بدلو. اگر اللہ نے آپ کو دو تین بچے دیے ہیں, ایک بچہ دین کے لیے وقف کر دو, وہ آخرت کے لیے تمہارا سامان بنے گا. کیا بنے گا؟ آخرت کے لیے سامان بنے گا. ورنہ قبر پہ علماء سے پوچھیں گے کہ میرے ابا کو پڑھ کے بخشنا کیا ہے, وہ باپ مرنے کے بعد ترستا ہوگا کہ کوئی تو ہو جو مجھے عیسیٰ علیہ السلام دے دے, کوئی تو ہو میرے لیے پڑھ کے بخشے. پڑھنا آتا ہو تب نہ, اور پڑھایا ہو تب نہ, اپنے بچوں کو سکھایا ہو تب نہ. اپنی آخرت کا اگر سامان کرنا ہے, ایک دو بچے کو عالم دین بنایا کرو. کریں گے انشاءاللہ, کریں گے کہ نہیں؟ انشاءاللہ کی آواز بھی نہیں آ رہی, ارادہ تو کرو انشاءاللہ. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.